हेलो मित्रों। अनंत काल से मनुष्य संचार के साधन के रूप में लिखने का उपयोग कर रहा है। गुफाओं में रहने वाला मनुष्य तेज धार वाली चीजों से अपनी गुफाओं की दीवारों पर लिखता था। तभी से मनुष्य ने पत्थरों, धातुओं और लकड़ी पर लिखना शुरू कर दिया था। 105 ईस्वी के आसपास कागज का आविष्कार हुआ। उसी समय से लिखने का स्वरूप लगातार विकसित होता रहा है। विशेष रूप से शताब्दियों में विकसित हुई नई तकनीकों के विकास के कारण पेन का आविष्कार हुआ। लेकिन मनुष्य अधिक व्यस्त हो गया और अपना समय बचाना चाहता था। वो चाहता था कि अपने हाथ चलाकर कुछ लिखने की अपेक्षा एक बटन दबाकर ही कागज पर उसके अक्षर छप जाएं। और टाइपराइटर का प्रवेश हुआ। कुछ समय के लिए मनुष्य संतुष्ट रहा। उसने टाइपराइटर में यथासंभव सुधार करके उसे हल्का, सुविधाजनक और उपयोग में आसान बनाया। लेकिन मनुष्य का चमत्कारिक, सदैव तत्पर मस्तिष्क काम करता रहा। उसने महसूस किया कि यद्यपि टाइप किया हुआ डॉक्यूमेंट हाथ से लिखे डॉक्यूमेंट से बेहतर था, किंतु एक बार बना लेने के बाद इसमें संशोधन करना संभव नहीं था। प्रत्येक गलती को सुधारने के लिए उसे सफेद स्याही का उपयोग करना पड़ता था। उनकी कॉपी बनाने के लिए कार्बन पेपर का उपयोग करना पड़ता था। उन कॉपियों में संशोधन करने के लिए टाइपिस्ट को प्रत्येक कॉपी पर जाना पड़ता था, ये प्रयास करते हुए कि कार्बन पेपर हटाते समय उनकी उंगलियां गंदी ना हो। टाइपराइटर में कैरेक्टर की आकृतियों और आकारों के संबंध में डॉक्यूमेंट की सुंदरता बढ़ाने की कोई सुविधा नहीं थी। तस्वीरों को डॉक्यूमेंट में हाथों से इंसर्ट करना पड़ता था और कंप्यूटर एवं वर्ड प्रोसेसिंग की एप्लीकेशनों का प्रवेश हुआ। वर्ड प्रोसेसिंग क्या है? वर्ड प्रोसेसिंग की दुनिया में स्वागत है। वास्तव में ये दुनिया किस विषय पर है? वर्ड प्रोसेसिंग में डॉक्यूमेंट को बनाने, एडिट करने और प्रिंट करने का उपयोग शामिल होता है। कंप्यूटर का कीबोर्ड टाइपराइटर के समान ही होता है, लेकिन वर्ड प्रोसेसिंग के सॉफ्टवेयर की क्षमताएं उससे बहुत अधिक होती है। उदाहरण के लिए, आपको प्रत्येक पंक्ति के अंत में रिटर्न या एंटर बटन को दबाना नहीं पड़ता। वर्ड प्रोसेसिंग में आपके द्वारा सेट की गई मार्जिन तक पहुंचने पर पंक्ति रैप अराउंड हो जाती है और आपको बिना रुके हुए टाइप करते रहने की सुविधा देती है। आप केवल तभी एंटर या रिटर्न बटन दबाते हैं जब आपको एक नया पैराग्राफ शुरू करना होता है अथवा खाली पंक्तियां इंसर्ट करनी होती है। जब आप टाइप करते समय कोई गलती कर देते हैं, तो बस बैकस्पेस या डिलीट का उपयोग करके आप उसे मिटा सकते हैं। डॉक्यूमेंट पर काम जारी रखने के लिए उनको सेव, बंद किया और पुनः खोला जा सकता है।